अच्छा मौसम हुआ है, हवा बह रहा है। हम दोनों बहनें निकले हैं सैर पे, बड़ा अच्छा लग रहा है। शाम का समय, बहुत खूबसूरत मौसम, हल्की फुल्की बारिश। बच्चे आइसक्रीम खा रहे हैं, बारिश होने वाली है। बहुत ही अच्छा मौसम, देखिए फ्रेंड्स, बहुत अच्छा मौसम हो गया। क्या खा रहा है? आइसक्रीम कैसा है? आइसक्रीम पीता है? आइसक्रीम पीता है? मीठा है? मीठा है? मीठा है? कौन सा फ्लेवर है? ओरियो। घर पे भी रखा है ओरियो। अरे यार, इसमें ज्यादा है, कोई बात, उसको क्या पता चलेगा, खा लो। चलो, बारिश हल्का फुल्का आ ही रहा है। दाड़ा তুই দাঁড়া, আমার তুই দাঁড়া। ওইদিকে দেখ, তুই যাচ্ছিস নাকি? কিছু নিয়েছিস তুই? কেন কিছু নিসনি? कुछ खाबे ना? आइसक्रीम खाबे ना? নিয়েছি, আইসক্রিম নিয়েছি। आइसक्रीम নিয়েছিস? হ্যাঁ।